कहीं जोगी कुछ गाता है। एक तारा भी है हाथों में, बस उसे बजाता आता है। मीठी मीठी लहकारी में ये सदा लगाता आता है। इसी तरह गाता हुआ चारों ओर निहार सीता से कहने लगा, दोनों हाथ पसार। हे माई मुझको इच्छा दो, मर्तबा रहे आला तेरा। भगवान तुझे जीता रखे, हो सदा बोले वाला तेरा। तू दूधो नहा तू पूतो फल, तू दिन पर दिन बड़भागिनी हो। भूखे को थोड़ा भोजन दे, देवी तू अटल सुहागिनी हो। मांग रहा है द्वार पर भिक्षा अतिथि अनाथ, गृह लक्ष्मी लौटाल दे, कैसे खाली हाथ। मध्याह्न काल के भोजन को कुछ फल कुटिया में रखे थे, लेकिन इस मृग के झंझट में अब तक न किसी ने चखे थे। अपने खाने का सोच नहीं, यदि है तो सोच भिखारी का। अच्छा हो चाहे बुरा किंतु मुश्किल है धर्म गृहस्थी का। उस रेखा के भीतर ही से बोली लो जोगी बाबा लो, कुटिया में जो फल हाजिर हैं वह देती हूँ लो भिक्षा लो। दो इतना आशीर्वाद हमें, उद्देश्य हमारा नष्ट न हो। आए शिकार से कुशल सहत, स्वामी को कोई कष्ट न हो। भिक्षा लेने के लिए आगे बढ़ा फकीर, ठहर गया जब बीच में देखिए एक लकीर। इतने में यह मालूम हुआ वह रेखा रंग बदलती है। जब आगे पाँव बढ़ाया तो देखा ज्वाला सी जलती है। सोचा यह कोई माया है या तेज किसी योगी का है, अथवा सीता है महाशक्ति, सती सी महान सती का है। रेखा उल्लंघन करता है तो निश्चय अभी मरण तेरा। कैसा सीता का हरण यहाँ होता है प्राण हरण तेरा। यह सोच समझ हट कर बोला, रेखा से बाहर आ माई। जोगी लेते हैं नहीं कभी इस तरह बंधी भिक्षा माई। सीता ने कहा क्षमा करिए, रेखा ये छूट नहीं सकती। यह आन लखन देवर की है जो मुझसे टूट नहीं सकती। वह बोला तोड़ो नहीं तुम देवर की आन, बाबा भी लेगा नहीं इस प्रकार का दान। सीता ने सोचा अगर दिया न इसको दान, गृहस्त्रियों के धर्म का होता है अपमान। देवर की आन रहे न रहे, रखूंगी धर्म गृहस्थी का। अब मैं रेखा का ध्यान छोड़ करती हूँ कर्म गृहस्थी का। देखो क्या ऊंचा व्रत है ये, कितना ये भाव विलक्षण है। इस सिया हरण की लीला में
आतिथ्य दान ही कारण है। भूली उस कर्तव्य में सीता इतना ज्ञान, पहले जांचे पात्र को फिर दे उसको दान। रेखा के बाहर आते ही उस जोगी ने बाना बदला, रावण रावण हो गया वहीं, सब ठाठ फकीराना बदला। बोला सीता हो सावधान, अब तू मेरे पंजे में है, मैं लंका का पति रावण हूँ, तू रावण के कब्जे में है। यह सुनकर तत्काल ही सिया हुई बेहाल, लेकिन संभली उसी क्षण बोली हो कर लाल। लखन श्री रामचंद्र शंकर शरणम।